हेलो एवरीवन। AA3773 का मेरे पास कमेंट आया है कि उनकी जो एक्टिवा 125 है, डिस्क वाला वेरिएंट है, तो उनको अपने डिस्क ब्रेक से काफ़ी ज़्यादा साउंड आती है जब अपनी गाड़ी को ड्राइव करते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली इसका सॉल्यूशन क्या है एंड कैसे आप अपनी गाड़ी के जो डिस्क ब्रेक्स है उससे साउंड को कैसे आप रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। एक्चुअली जो मेरा वाला वेरिएंट है वो एलॉय वेरिएंट है, बट एक्सप्लेनेशन आपको प्रॉपर मिलेगा। अभी आप अपने स्क्रीन में एक फोटो देख रहे होंगे, तो उस फोटो में आपको दिख रहा होगा कि आपको कहीं पे लिखा हुआ है ब्रेक कैलिपर। तो आपको ये चेकआउट करना है कि आपके जो ब्रेक कैलिपर है वो प्रॉपर अलाइनमेंट में हो, यानी कि उसका जो डायरेक्शन है, यानी कि उस ब्रेक कैलिपर का जो प्रॉपर जगह है, यानी कि अगर वो इस प्रकार लगे हुए तो इसी प्रकार लगे होने चाहिए एंड ज़्यादा लूज नहीं होने चाहिए। मतलब एक तरफ से लूज है एक तरफ से टाइट है, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक्चुअली अगर ब्रेक कैलिपर का अलाइनमेंट जो है वो गड़बड़ होगा तो वो प्रॉब्लम करेगा ब्रेक पैड में। अगर ब्रेक पैड जो है वो आपके व्हील्स को पकड़े रहेंगे तो आपको साउंड आएगी, और साउंड आएगी तो आपको चेक करना है कि आपके जो रोटर है, अभी आपको स्क्रीन में हर चीज़ दिख रही होगी। जो फोटो मैं अभी आपको लगाया हूँ, फोटो आपको दिख रही है, वो आपको पूरी हर चीज़ समझा रही है। सबसे नीचे देखिए आपको रोटर दिख रहा होगा। तो रोटर में क्या है कि आपको ये देखना है कि रोटर आपकी कहीं से बेंड ना हो या फिर कहीं कहीं से मुड़ी हुई ना हो। अगर रोटर बेंड होगी तो उससे क्या होता है कि जो आपका ब्रेक पैड है वो दब जाता है। जब वो ब्रेक पैड दब जाता है तो दबने की वजह से क्या होता है कि आपके गाड़ी के जो व्हील्स है उसमें दबाव बना रहता है, एंड दबाव बना है तो आपके जो ब्रेक्स हैं वो अप्लाइड रहते हैं, तो इससे आपको माइलेज कम मिलता है एंड आपके ब्रेक पैड्स जो हैं वो काफ़ी जल्दी घिसने लग जाते हैं। और अगर आप इस चीज़ को प्रॉपरली चेक करना चाहते हैं तो आप अपनी गाड़ी को डबल स्टैंड में लगाइए, और डबल स्टैंड में लगाने के बाद आप अपनी व्हील को, यानी कि जो आपका आगे वाला व्हील है उसको आप फ्रीली रोटेट कीजिए, बिना ब्रेक्स लगाए, बिना कुछ किए। आप ये चेक कीजिए कि आपका जो व्हील है वो फ्रीली रोटेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर आपका जो व्हील है वो फ्रीली रोटेट नहीं कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपके जो ब्रेक पैड्स हैं वो कहीं ना कहीं अप्लाइड हैं, कहीं ना कहीं घिस रहे हैं। एंड कुछ सिचुएशन पे ये सारी प्रॉब्लम्स नहीं होती। कुछ सिचुएशन पे क्या होता है कि आपके जो डिस्क पैड्स हैं वो बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। वो जो पैड्स हैं आपके जो लगे हुए हैं वो बहुत ज़्यादा, या फिर डिस्क ब्रेक पूरा एक सिचुएशन जो मैं आपको बता देता हूँ, वो बहुत ज़्यादा गंदे हो, जिसकी वजह से जो है ब्रेकिंग भी ख़राब होती है एंड आपके जो उससे साउंड भी आता है। तो आपको क्या करना है, प्रॉपर डिग्रीजर लेना है, या फिर आप थोड़ा सा सोपी सॉल्यूशन बना लीजिए। सोपी सॉल्यूशन बनाने के बाद आप उसको प्रॉपरली वॉश कर दीजिए। ज़्यादा तेज प्रेशर मत दीजिएगा, नॉर्मल कंटिन्यू प्रेशर से आप उसको वॉश आउट कर दीजिए। एंड वॉश आउट करने के बाद आप चेक कीजिए कि आपका जो ब्रेक ऑयल फ्लूइड है वो प्रॉपर है कि नहीं है। एंड उसको चेक करने के बाद आप ये देखिए कि आपकी गाड़ी से जो आपकी डिस्क प्लेट से आपको जो साउंड आ रही थी, डिस्क ब्रेक से आपको जो साउंड आ रही थी, वो साउंड गायब हुई है या फिर ख़त्म हुई है कि नहीं हुई। होप सो कि आपकी जो साउंड है वो पक्का पक्का ख़त्म हो ही जाएगी, क्योंकि 95% केस में यही चीज़ें देखी जाती हैं एंड इसी से जो साउंड है वो ख़त्म कर। तो आपको क्या करना है कि आपको अपनी गाड़ी पे प्रॉपरली, पहले आप अपनी गाड़ी को जो है डबल स्टैंड में लगाइए। डबल स्टैंड में लगाने के बाद आपको क्या करना है, इसका जो आगे वाला व्हील है उसको आपको फ्रीली रोटेट करना है। फ्रीली रोटेट करने से क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि जो अजीब सी नॉइज़ है वो क्यों आ रही है एक्चुअली, कि कौन सा आपका जो ब्रेक पैड है वो दब रहा है, कि प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं है आपके जो रोटर का, आपका जो रोटर है कहीं से बेंड है, या फिर आपका जो ब्रेक कैलिपर है वो कहीं से बेंड है। एंड उसको करने के बाद आप चेकआउट कीजिए कहीं से कोई जो ब्रेक कैलिपर है वो लूज वगैरह तो नहीं। अगर लूज वगैरह तो आप उसको प्रॉपर टाइटन करवा दीजिए। एंड अगर टाइटन नहीं करवा सकते हैं तो आपको मैं बता रहा हूँ कि आप क्या करिए, घर में एक प्रॉपर सोपी सॉल्यूशन बनाइए। मतलब एक मग्घे में थोड़ा सा साबुन, मतलब थोड़ा सा शैम्पू लीजिए एंड थोड़ा सा उसमें पानी मिला के सोपी सॉल्यूशन बनाइए। एंड आपको कैसे साफ करना आपको बता देता हूँ। देखिए जैसे कि अब इसमें समझ लीजिए आपको सिंपली ऊपर मग्घे से डाल देना है। डालने के बाद कोई कपड़ा वपड़ा नहीं करना है कि कपड़े अपने साथ साफ कर रगड़ रहे हैं, नहीं, सिंपल आपको डाल देना है। और डालने के बाद 1 मिनट का वेट कीजिए, 30 सेकंड्स का वेट कीजिए, और आपको प्रॉपर उसको पानी से वॉश आउट कर देना है। कुछ भी उसमें ऊट पटांगी चीज़ नहीं करनी है, सिंपल आपको ये इस स्टेप को फॉलो करना है। ये स्टेप को फॉलो करने के बाद आप मुझे चेक करके बताइए कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई है कि नहीं हुई है। होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।